हाँ ये तो फोटो लेने लायक आहे असतील. हाँ घेण्यालायकच आहे. हाँ बरोबर. सही बात है, लेने लायक सीन एकदम. खोलो खोलो खोलो. जजमेंट से चलाना पड़ रहा है वो. एक्चुअली नहीं चलाना चाहिए ऐसी गाड़ी. हाँ नहीं चलाना फिर भी चाहिए. ये लोग रिस्क से चला रहे हैं. ये रिक्स से चला रहे हैं लोग. कितना हो सकता है? हाँ पैसे दिख ही नहीं रहे. गणपती बाप्पा मोरया. अभी तक है क्या इधर पानी? ज़्यादा तो नहीं पूछती. क्या धक्का विक्रम भी सही बात है, सही बात है. इसके चक्कर में अपना गाड़ी लो विस्तार देते हैं. अभी दिखा पलटी.